अस्सलामुअलैकुम जी। ये देखें जी, बड़ी हैवी ड्यूटी गाड़ी निकली है हमारे पास। बहुत ही हैवी ड्यूटी है। ठीक है, पीछे स्मोक भी है इसके। और ये चीज़ आपको हम दिखाते हैं, बहुत ही वेटेड है। ये इसका बॉक्स है, बॉक्स भी बहुत बड़ा है। ठीक है, 2 बैटरी हैं इसके साथ। ये रिमोट है, रिमोट भी आप चेक करें। और ये सॉन्ग, इसमें 2-3 सॉन्ग हैं। अच्छा, इसमें लाइट का ऑप्शन भी है। ज़रा लाइट बंद करो। ये लाइट का ऑप्शन है, ये सॉन्ग का ऑप्शन है। ये लाइट जल रही है इसमें, ये चेक करें, बहुत ही कमाल की है। अच्छा, इसके साथ फिर ये पीछे स्मोक, ये चेक करें, ये स्मोक भी है। ठीक है जी, बहुत ही ज़बरदस्त गाड़ी है। लाइट जला दो।